महाराष्ट्र के औरंगाबाद में पटरी पर सो रहे प्रवासी मजदूरों पर से ट्रेन गुजरने के चलते उनकी मौत हो गई। मिली जानकारी के अनुसार सभी रेलवे ट्रैक पर सो रहे थे। जानकारी के अनुसार यह दुखद हादसा औरंगाबाद जालना रेलवे लाइन पर हुआ। कारमाड़ पुलिस मौके पर है। मिली जानकारी के अनुसार यह घटना औरंगाबाद जालना रेलवे लाइन पर शुक्रवार सुबह 6:30 बजे हुई। फ्लाईओवर के पास पटरियों पर सो रहे 17 प्रवासी मजदूरों की मौके पर ही मौत हो गई और कई मजदूर घायल हैं।